कहते हैं कुछ प्रेम कहानियां कभी खत्म नहीं होती, वे इतिहास के पन्नों में जाकर बस जाती हैं। ये सिर्फ एक तस्वीर नहीं, एक एहसास है जिसे दुनिया भारत की मोनालिसा के नाम से भी जानती है। अठारहवीं सदी का राजपुताना, एक रियासत किशनगढ़, जहां तलवारों की खनक से ज्यादा भक्ति और संगीत की गूंज सुनाई देती थी। इस धरती पर राज करते थे राजा सावंत सिंह, जो केवल एक शासक नहीं, एक संवेदनशील कवि और श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे। उनका दरबार केवल न्याय का मंच नहीं, भक्ति और संगीत का उत्सव भी था। नागरीदास के छद्म नाम से लिखी उनकी रचनाओं में शब्द नहीं, भक्ति बहती थी। शायद यही वजह थी कि उनका मन राजपाट से अधिक श्री कृष्ण में रमता था। तेरी प्रेम लीला अपरंपार, राधे श्याम मेरी आत्मा में बसे हो। इश्क चमन महबूब का जहां न जावे कोई, जावे सो जीवे नहीं, जिये सुबौरा होई। फिर कीन्हे चर चर सुथिर, हरिमुख मुरली बाजी। खरब सुकीनो सबनी को, महागरब सो गाजी। मारू धोरा में गुंजे। एक शाम दरबार में एक नई आवाज सुनाई दी। म्हारा हिवड़ा ने मिल जावे शांति। उस आवाज में कृष्ण भक्ति की ऐसी गहराई थी कि पूरा दरबार भक्ति में सराबोर हो गया। काना थारे दरसु सारो छे। सावंत सिंह भी इस आध्यात्मिक ऊर्जा को महसूस कर रहे थे। म्हारा हिवड़ा ने मिल जावे शांति। भजन समाप्त हुआ और बनी ठनी ने झुककर प्रणाम किया। श्रृंगार से सजी धजी, घूंघट की ओट से झांकती आंखें और अधरों पे ठहरी मधुर मुस्कान। उस एक पल में राजा की नजर बनी ठनी पर ठहर गई। उन्हें लगा मानो उनके सामने स्वयं राधिका खड़ी है। वाह, इतना मधुर संगीत! ये कौन है? ये बनी ठनी है। संगीत और कविता में पारंगत रसिक बिहारी के नाम से लिखी इनकी रचनाएं सिर्फ शब्द नहीं, जादू हैं, जो सीधे हृदय को स्पर्श करते हैं। अब ये हमारे महल का हिस्सा है। बनी ठनी, हम आपको और अधिक सुनने के इच्छुक हैं। हम चाहेंगे कि आप हमारे दरबार में भी अपनी रचनाएं सुनाएं। जी धन्यवाद। इनके ठहरने की उत्तम व्यवस्था की जाए और ध्यान रहे इन्हें किसी प्रकार की असुविधा न हो। जी हुजूर। अब राजा रोज बनी ठनी की कृष्ण भक्ति की कविताएं और मधुर संगीत सुनते और उसमें अपनी रचनाएं भी जोड़ते थे। धीरे धीरे राजा बनी ठनी की कला की ओर आकर्षित हो रहे थे। राजा सावंत सिंह और बनी ठनी दोनों का कृष्ण भक्त होना उन्हें एक अनकही डोर से जोड़ रहा था। अगले एपिसोड में जानेंगे नागरीदास और रसिक बिहारी के भक्ति और प्रेम की जुगलबंदी।